नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल रीडिंग लवर्स पर। दोस्तों, आज की जो वीडियो में हम बात करेंगे यूपीएससी के द्वारा हाल ही में जो दो महत्वपूर्ण अपडेट जारी हुई है। पहली जो अपडेट है यहाँ पर हेल्थ वर्कर के लिए है और दूसरी जो अपडेट है इसमें जूनियर असिस्टेंट 2019 का जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था तो इसका जो रिजल्ट है ये आ चुका है। तो ये जो दो महत्वपूर्ण अपडेट हाल ही में जारी हुई है और अगर आप इन दोनों की दोनों अपडेटों को देखना चाहते हैं तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो घंटे वाला आइकन है इसे जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारे आने वाली जो वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो इस समय जब हम यहाँ पर ये जो यूपीएससी जो है उत्तर प्रदेश सबऑर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड, इनकी जो मेन जो वेबसाइट है हम इस पर है, इसे सर्च करके आप इनकी वेबसाइट पर आ सकते हैं। उसके बाद जैसे जब हम यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिस बोर्ड 30/12/2021 विज्ञापन संख्या 02 परीक्षा 2021 स्वास्थ्य करता महिला मुख्य परीक्षा। दूसरा जो नोटिस है ये 30/12/2021 विज्ञापन संख्या 04 परीक्षा 2019 कनिष्ठ सहायक प्रयोगात्मक परीक्षा। और तीसरी जो यहाँ पर ये विज्ञापन संख्या 02 परीक्षा 2021 स्वास्थ्य कार्यकर्ता। तो जैसे जब यहाँ पर पहले वाली जो अपडेट है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पीडीएफ डाउनलोड होनी शुरू हो जाएगी और डाउनलोड होने के बाद आपके सामने आपकी जो पीडीएफ है ये आ जाएगी। तो यहाँ पर आप इसमें देख सकते हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, यहाँ पर आवश्यक सूचना दी गई है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा आयोजित प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी 2021 के उपरांत मुख्य परीक्षा हेतु विज्ञापन संख्या 02 परीक्षा 2021 स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला मुख्य परीक्षा के अंतर्गत अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं और आयोग के उक्त विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन करने वाले समस्त अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञापन संख्या 02 परीक्षा 2021 की लिखित परीक्षा दिनांक 6/2/2022 रविवार को जनपद लखनऊ में आयोजित किया जाना प्रस्तावित है। प्रश्नगत परीक्षा के प्रवेश पत्र निर्गत किए जाने के संबंध में अभ्यर्थियों को वेबसाइट के माध्यम से पृथक से यथा समय सूचित किया जाएगा। तो यह जो एक महत्वपूर्ण नोटिस था। दूसरी जो है यहाँ पर ये अपडेट है, तो पहले जो यहाँ पर ये 2019 वाला जो रिजल्ट है इसको देख लेते हैं। तो जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद आपके सामने आपका जो रिजल्ट है ये आ जाएगा। डाउनलोड होने में कुछ समय लग सकता है। तो उसे डाउनलोड करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज आ जाएगा और यहाँ पर आप इसमें देख सकते हैं कंप्यूटर अनुभव 12/2019 2021 4 परीक्षा 2019 आवश्यक सूचना। आयोग के विज्ञापन संख्या 04 परीक्षा 2019 कनिष्ठ सहायक प्रतियोगात्मक परीक्षा 2019 के अंतर्गत विभिन्न विभागों में कनिष्ठ सहायक के कुल रिक्त थे। यहाँ पर 1403 पदों पर चयन हेतु सैंपल लिखित परीक्षा के आधार पर चयन के द्वितीय चरण के अंतर्गत टंकण परीक्षा हिंदी एवं अंग्रेजी हेतु अहर पाए गए 13,954 अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ केंद्र पर दिनांक 23/6/2021 से 29/7/2021 के मध्य निर्धारित कार्यक्रम अनुसार आयोजित की गई थी। उसके बाद आयोग की जो बैठक है दिनांक 29/12/2021 में लिए गए निर्णय एवं गोपनानुभाग के पत्र दिनांक 30/12/2021 द्वारा संसूचित सूची के अनुसार उक्त हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा के आधार पर 6,405 अभ्यर्थी सफल रहे हैं और उल्लेखनीय कि उक्त के अतिरिक्त एक अभ्यर्थी की टंकण परीक्षा का परिणाम विदहेल्ड श्रेणी में रखा गया है, जिसका परिणाम अंतिम चयन आयोग के निर्णय के अधीन होगा। टंकण परीक्षा में 3,360 अभ्यर्थी असफल और 4,100 जो अभ्यर्थी ये अनुपस्थित रहे हैं। चयन प्रक्रिया के अंतर्गत द्वितीय चरण की संपन्न हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा में सफल पाए गए उक्त 6,405 अभ्यर्थियों का परिणाम एक विदहेल्ड अभ्यर्थी की सूची को एतद द्वारा प्रकाशित किया जाता है। इन अभ्यर्थियों की अर्हता अभिलेख आदि परीक्षण कार्यक्रम के संबंध में आयोग की वेबसाइट पर सूचना पृथक से प्रकाशित कर दी जाएगी। अब जो है यहाँ पर आपका नीचे जो है यहाँ पर रिजल्ट दिया गया है, ये आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं। कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2019
टंकण परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों की सूची, ये आपका यहाँ पर अनुक्रमांक है और 25 जो पेज है इसमें आपका ये रिजल्ट यहाँ पर जारी हो चुका है। तो ये आप यहाँ से अपना रिजल्ट देख सकते हैं। तो 25 पेज है इसमें आपका यहाँ पर ये रिजल्ट आ चुका है। वीडियो को रोककर आप अपना रिजल्ट भी देख सकते हैं। तो 25 जो पेज है यहाँ पर इसमें ये रिजल्ट आया है। तो ये जो यहाँ पर अंतिम पेज था। तो इनकी वेबसाइट पर वापस चलते हैं और नेक्स्ट जो यहाँ पर अपडेट है उसको देखते हैं। 23/12/2021 विज्ञापन संख्या 02 परीक्षा 2021 स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला मुख्य परीक्षा। तो जैसे हम इसके ऊपर भी क्लिक करेंगे तो ये भी डाउनलोड होनी शुरू हो जाएगी और डाउनलोड होने के बाद जो आपके सामने आपकी PDF ही आ जाएगी। तो इसमें आप ये देख सकते हैं सूची पत्र 02 स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला मुख्य परीक्षा 2021-01। तो आप इसे पढ़ सकते हैं। कुल जारी 9212 पदों पर चयनित ऑनलाइन आवेदन के संबंध में विज्ञापन जारी किया गया था। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो है यहाँ पर ये जो आपके शुद्धि पत्र 02 था स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला मुख्य परीक्षा 01 के लिए। तो वापस चलते हैं इनकी वेबसाइट पर। तो ये जो यहाँ पर महत्वपूर्ण अपडेट हाल ही में UPSC के द्वारा जारी की गई है। और दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले इस प्रकार की महत्वपूर्ण अपडेट उसको पाने के लिए। और हमारे साथ अंत रहने के लिए धन्यवाद।